अच्छा ये बताइए आप कहाँ से? सर भोपाल से। भोपाल से? अरे आप भोपाल से हैं, अब मैं समझ में आया, पहले ही पता चली। तो ये बताइए, मेरे ख्याल से दोबारा आई हैं आप दूसरे दूसरी महीने बार में। देखिए मैं ये भी शो कर देता हूँ, ऐसा नहीं कि पेशेंट को नहीं बताता कि आप दोबारा नहीं आई। नहीं दोबारा हाँ आए। दोबारा आई हैं। तो ये बताइए पहले में अब में क्या क्या बेनिफिट लगा? सर बहुत फर्क है, बहुत आराम है। जी जी हाँ, बहुत ज़्यादा आराम बहुत ज़्यादा आराम है। देखिए आप इतनी दूर से आने का मतलब तो यही है, मैं अगर भूल भी जाऊंगा, देखिए जब घुटनों में दर्द होता है तो इंसान भागा फिरता है, कमर में दर्द होता है तो इधर उधर भागता है, साइड का हो जाता है तो डॉक्टर को दिखाता है, सर्वाइकल हो जाता है डॉक्टर को दिखाता है, इनके शोल्डर में सर्वाइकल भी था। बताइए। और इस बार पेशेंट भी लेके आई थी अपने बेटे को, मतलब हाँ बेटे को भी लेके आई हैं। और घुटनों में भी दर्द है मेरे। नहीं अब है, अब है। तो इसमें वीडियो रोक के आपके अभी नी ठीक करी, तो अब नी कैसी? ठीक है सर, आराम ठीक है, आराम है। अब जब चल के और दिखा दो नी से, जो आप भोपाल से ये ले जाती कि मेरे दर्द है दर्द है। हाँ हाँ देखो जल्दी जल्दी चलाओ। पहले कैसे चल पाती थी? नहीं सर, पहले तो बहुत ऐसी। अच्छा नीचे बैठ के और देखो, ये बैठने में देखिए जब रोज बैठोगी तो बैठने में लग जाओगी, पहले बैठ नहीं पाती होगी। नहीं बैठ पाते, हाँ, बहुत मुश्किल से। बहुत मुश्किल से बैठ पाती है। हाँ अब बहुत अच्छी। और देखिए आपको अभी ये भी एहसास हो रहा है कि बॉडी ठीक हो गई, तो मैं कम से कम 4-5 साल पीछे भी चली गई, बिल्कुल क्योंकि सर। काम भी कर सकती हैं आप, सब कुछ कर मैं सकती चल हैं। फिर नहीं पाती थी, जी। लेकिन अभी मैं कम से कम 2 किलोमीटर चल लेती 2 किलोमीटर चल लेती हैं, तो आपको अच्छा लगा? अच्छा लगा। तो आप ऐसे ही खुश रहें, काम जी सर। करते रहें, जो मर्जी चाहे वो करें, कोई प्रॉब्लम है घुटनों में, जैसे नी में, नेक में, बैक में, और ये आपके किसी भी हील में, तो वो हम ठीक कर देंगे। और धीरे धीरे अभी तो हमने बताया कि देखिए आपके ये हाथ जो हो गए ऐसे हो गए बुढ़ापे की तरह, तो ये भी आपके ठीक होंगे, सच बता रहा हूँ मैं, बिल्कुल ये ठीक होंगे। ठीक है, और आप खुश रहें ऐसे ही।